हम वो बेटियां हैं जिन्हें किसी ने किताबें देकर घर संभालना नहीं सिखाया। हमें किसी ने तालीम नहीं दी। हमने तो बस माँ को बुखार में भी रोटियां बेलते देखा और सब सीख गए। हमारा बचपन खिलौनों से नहीं, जिम्मेदारियों से गुजरा है। माँ जब थकती थी तो हमारे नन्हे हाथ खुद ब खुद चूल्हे तक पहुंच जाते थे। आज लोग पूछते हैं, इतनी समझदार कैसे हो गई? अब उन्हें